हेलो दोस्तों, नमस्कार। मौसम चलावास में आपका स्वागत है। आज हम अभी 13 अगस्त को ये बताने वाले हैं कि जो मानसून की जो स्थिति है लो फ्लो की, वो आप देख सकते हैं कि ये स्थिति बनी हुई है अगले 2 दिनों से लगातार। जो बीच वाली लाल कलर की लाइन है उस लाइन के हिसाब से लो फ्लो बना है, और उसके आसपास जो लाल कलर का जो दायरा है वो है भारी बारिश वाला दायरा, और फिर जो येलो कलर का है वो मूसलाधार व अच्छी बारिश का दायरा। तो इन क्षेत्रों में जो भी क्षेत्र आ रहे हैं वहाँ पे अच्छी बारिश देखने को मिलेगी। बाकी इसके बाहर जो क्षेत्र हैं पश्चिमी राजस्थान के, उन क्षेत्रों में बारिश की गतिविधियों में कमी रहेगी। छुटपुट मध्यम तेज बारिश और खंड बारिश 20 से 50 किलोमीटर तक लास्ट कहीं कहीं मूसलाधार बारिश हो सकती है, लेकिन वो खंड बारिश कहीं कहीं होगी। बाकी जैसे कोई जिला है तो उसमें लगभग 20 से 25% क्षेत्रों में बारिश देखने को मिलेगी। लगभग 70% 60% क्षेत्र हो सकते हैं जहाँ पे मौसम बूंदाबांदी या हल्की बारिश के बीच में शुष्क रहे। ये जो कंडीशन है ये अगले 2 दिनों से बनी हुई थी, लेकिन अच्छी खबर है कि एक जो लो फ्लो हैं ये हम पहले का बना रहे हैं, ये बता रहे हैं आपको। 2 दिन पहले की स्थिति ऐसे बनी हुई थी, इस तरीके से लो फ्लो है, यानी कल सुबह से लगाकर तो 2 दिन लगभग होने को आ रहे हैं। तो अभी जो स्थिति वो इस तरह से थी, लेकिन अब स्थिति में थोड़ा थोड़ा चेंज हो रहा है। यानी लो फ्लो जो हैं वो नीचे उदयपुर चित्तौड़ के आसपास से होके अरावली के जो पहाड़ है पाली और जो सिरोही से सटे हुए, अजमेर से सटे हुए, तो पाली के पीछे मारवाड़ जंक्शन तहसील, देसूरी, सोजत, इन तहसीलों के पीछे, पहाड़ों के पीछे यानी पूर्व दिशा में लो फ्लो विकसित हो रहा है, जो अजमेर से होते हुए जायल, जो सीकर के क्षेत्र हैं, और जो उत्तरी राजस्थान के दूसरे क्षेत्र हैं, उन क्षेत्रों की ओर विकसित हो रहा है। जैसे कि ये देखिए लो फ्लो भी आप नीचे आ गया है, आप देख सकते हैं। जो ब्लू लाइन दिख रही है आपको, ब्लू ब्लू जो एरिया दिख रहा है वो अब नीचे आ गया। ये अभी की कंडीशन है आज दोपहर की। तो इस हिसाब से जो सिस्टम है वो आप देख सकते हैं रेड कलर का ऐसे आगे बढ़ने वाला है। ये संभावना अभी 60 से 70% ये बन गई है, अभी 30% और बाकी है। जैसे ही लगभग अब थोड़ा थोड़ा लगने लगा है कि ये पहाड़ों के नज़दीक निकलेगा तो राजस्थान के काफ़ी इलाकों में, पश्चिमी क्षेत्रों में अच्छी बारिश देखने को मिलेगी। तो ये जो ये ब्लू कलर का, नीला रंग का आप जो देख रहे हैं, इस दायरे के अंदर ही सबसे अच्छी बारिश देखने को मिलेगी। यानी बाड़मेर, जालोर, जोधपुर के क्षेत्र, पाली, सिरोही, उदयपुर, इन क्षेत्रों में अच्छी बारिश देखने को मिलेगी। और इसमें आप तुलना कर सकते हैं, येलो कलर वाली लाइन पहले की है, अगले 36 से 50-60 घंटों पहले की है। उस समय ये जो फ्लो था इस ओर निकलने की संभावना दिख रही थी कल तक, और अभी जो रेड कलर की लाइन है वो इस तरीके से बन रही है, यानी कि अरावली के पास आकर वो सिस्टम अरावली के सारे वापस उत्तर दिशा में बढ़ेगा, अजमेर के पास से होकर, यानी जयपुर, नागौर का जायल क्षेत्र हैं, सीकर हैं, इन क्षेत्रों से होकर आगे बढ़ेगा। तो सबसे ज़्यादा बारिश जो होगी वो अजमेर और बीकानेर के आसपास तक जाकर फिर वो कमज़ोर हो जाएगा सिस्टम। फिर वापस जैसे ही आगे बढ़ेगा तो आगे लो फ्लो का सिस्टम आप देख रहे हैं उत्तरी राजस्थान पर, वहाँ पर जाकर फिर सक्रिय होगा, जिससे पंजाब, हरियाणा, दिल्ली और उत्तराखंड, हिमाचल, इन क्षेत्रों में वापस मूसलाधार भारी बारिश होगी, क्योंकि वापस वहाँ पे उनको नमी वाली हवाओं का जो है दायरा वापस उसको मिल जाएगा। तो ये ज़्यादा बारिश की जो गतिविधियाँ होगी वो आप देख सकते हैं कि अब आज की जो कंडीशन है उस हिसाब से लग रहा है कि उदयपुर संभाग पूरा, कोटा संभाग और जोधपुर संभाग लगभग पूरा इससे प्रभावित रहेगा। और जो जैसलमेर के क्षेत्र हैं पश्चिम में, वहाँ पे मूसलाधार व तेज़ बारिश रहेगी, लेकिन अत्यंत ज़्यादा भारी बारिश और या मध्यम तेज़ भारी बारिश के दायरे से भी थोड़ा बाहर रहेगा। लेकिन फिर भी जैसलमेर में ये बारिश बहुत ज़ोरदार देखने को मिलेगी। पश्चिमी जैसलमेर तक भी मूसलाधार बारिश का दौर रहेगा, लेकिन सबसे ज़्यादा प्रभावित होने वाले क्षेत्र हैं जैसे कि बाड़मेर का क्षेत्र, जालोर, सिरोही, उदयपुर, पाली, राजसमंद, भीलवाड़ा, चित्तौड़, ये जो प्रतापगढ़ क्षेत्र हैं, कोटा, बूंदी, बारा, झालावाड़, भीलवाड़ा के क्षेत्र के बाद अजमेर, और जो अजमेर के पास में नागौर के क्षेत्र हैं वो, और टोंक और जयपुर के थोड़े क्षेत्र इसके पास वाले, उन क्षेत्रों में ज़्यादा प्रभावित करने की संभावना हमें दिख रही है। जैसा कि स्काई मैट वालों का अभी एक मैसेज आया था, जो हमने एक फ्रेंड ने हमें मैसेज किया व्हाट्सएप पे, उसने पूछा कि स्काई मैट वालों ने अभी घोषणा की है कि 15 अगस्त के बाद मानसून पूरे भारत में कमज़ोर हो जाएगा, जबकि हमें ऐसा नहीं लग रहा है। हमें लग रहा है कि 15 अगस्त से लगाकर 19 अगस्त तक राजस्थान में बहुत ही ज़्यादा नुकसान वाली बारिश होगी, जो राजस्थान के अरावली के क्षेत्रों में देखने को मिलेगी। भिनमाल में भी अत्यंत भारी बारिश की संभावना आज हमें दिख रही है, यानी ज़ोरदार बारिश दिख रही है। यहाँ हो सकता है 200 से 300 mm अभी की कंडीशन के हिसाब से देखने को मिल जाए।
तो बाकी के क्षेत्र हैं जैसे कि सुंदर माता पर्वत वगैरह, इन क्षेत्रों में भी जो लो प्रेशर का दायरा है वो इसके दायरे में आएगा, जिस वजह से संभावना जो है बनी हुई है। तो कल सटीक जानकारी जो है कल 14 अगस्त के दौरान ही दोपहर या शाम तक मिल पाएगी कि 15 अगस्त से लगाकर 18 अगस्त का मौसम किन क्षेत्रों में ज़्यादा प्रभावित करेगा। लेकिन अभी की जो कंडीशन है वो लगभग 70% फिक्स हैं, जिसमें जालोर और जो बाड़मेर के पश्चिमी इलाके उनमें चेंज हो सकता है। बाकी पूर्वी क्षेत्र हैं वो तो लगभग 99% क्षेत्रों में अच्छी बारिश होगी, भारी बारिश भी देखने को मिलेगी। पाली का क्षेत्र तो लगभग 101% इसी क्षेत्र में आ रहा है। जोधपुर का पूरी भाग इसी क्षेत्र में है। उदयपुर संभाग पूरा, कोटा संभाग पूरा, भीलवाड़ा, राजसमंद का क्षेत्र, अजमेर पूरा डिस्ट्रिक्ट और अजमेर संभाग पूरा इसी में आ रहा है। तो ये जो ज़्यादा सबसे प्रभावित होंगे वो क्षेत्र यही हैं जहाँ पे बाढ़ जैसी परिस्थितियाँ, जलभराव, विनाशकारी बारिश भी होने की संभावना है इन क्षेत्रों में, अरावली के सारे पश्चिम और पूर्व के कुछ क्षेत्रों में। तो यहाँ पर लोगों को आज की कंडीशन के हिसाब से सतर्क रहने की ज़रूरत है। 15 अगस्त से लगाकर 19 अगस्त के दौरान पानी से दूर रहना पड़ेगा, नदी नाले तालाबों से दूर रहना है, क्योंकि कभी भी कुछ भी हादसा हो सकता है। आप देख रहे होंगे टीवी में, न्यूज़पेपर में आजकल आ रहे हैं कि कहीं नहाने जाते हैं तो उसमें भी डूब के मृत्यु हो जाती है बच्चों की, या कुछ बह के जाते हैं, कुछ फ़ोटो लेने के चक्कर में बह के चले जाते हैं। आपको ध्यान रखना है, ये भारत का नक्शा, इसमें भी हम आपको बता रहे हैं कि सबसे ज़्यादा प्रभावित कैसे होंगे जिले और राज्य। तो आप इसमें देख सकते हैं ये जो लाल कलर का दायरा है, जहाँ जहाँ लाल कलर का घेरा बना हुआ है उसके अंदर जो बारिश की गतिविधियाँ हैं वो जलभराव वाली होगी, कुछ क्षेत्रों में बाढ़ वाली होगी, कुछ क्षेत्रों में बहुत ज़्यादा होगी, और कई क्षेत्रों में मतलब कि जो जलभराव की स्थिति है वो इतनी विकट हो जाएगी कि वहाँ पे कई दिनों तक जलभराव रह सकता है, क्योंकि वहाँ पे जो क्षेत्र हैं वो खाड़ी वाले क्षेत्र हो सकते हैं, यानी कि उनका जो लेवल है वो जैसे कि नीचे हो सकता है, यानी वो पूरा क्षेत्र है गड्ढे वाला जैसा क्षेत्र हो सकता है, लंबा चौड़ा क्षेत्र हो सकता है जहाँ पे पानी आके भर जाए। फिर ऊपर जाते हुए फिर ये वापस पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में दिल्ली सहित फिर भारी बारिश करेगा। ये उस समय लगभग 18, 19 और 20 अगस्त के आसपास वो समय में बारिश वहाँ पे देखने को मिलेगी। बाकी क्षेत्रों में बारिश की गतिविधि आप देख सकते हैं, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश का जो क्षेत्र है वहाँ से लगाकर ट्रफ रेखा जो है वो आगे बढ़ रही है। तो फिर अभी जैसे चलते हैं कि मैप से बताते हैं पाली में आप देख सकते हैं कि पूरा जो पाली है उसमें ये सेंटर में ही आ रहा है उसके क्षेत्र से। तो इसमें आप देख सकते हैं ये जो लो फ्लो है वो अरावली के पहाड़ों के इस पार चलेगा, यानी ये बीच में अरावली के क्षेत्र हैं पाली, और जो वाइट दिख रहा है इसके बीच में राजसमंद, उदयपुर के। फिर ये जो राजसमंद, भीलवाड़ा के क्षेत्रों से, अजमेर के क्षेत्रों से होते हुए जयपुर, जायल, सीकर की तरफ बढ़ेगा। तो ये जो पश्चिम और दक्षिण दिशा में ज़्यादा बारिश होने के कारण पाली बहुत नज़दीक आएगा, सिरोही नज़दीक आएगा, जालोर का क्षेत्र है वो नज़दीक आएगा, बाड़मेर, जोधपुर का क्षेत्र भी नज़दीक आएगा। तो इन क्षेत्रों में काफ़ी ज़्यादा बारिश देखने को मिलेगी। लगभग पाली के पूर्व से पश्चिम, उत्तर से दक्षिण हर क्षेत्र में मूसलाधार और भारी बारिश की संभावना जो है अभी की कंडीशन के हिसाब से दिख रही है। तो यहाँ पे पाली ज़िले के जितने भी पहाड़ी क्षेत्रों से जो नदियाँ आती है वो सीधी बांडी नदी से मिलती हैं। बाकी की जैसे कि बाली नदी की नदियाँ हैं वो जवई नदी से मिलती हैं, जवई बांध में भी जाती है। फिर वहाँ से जवई बांध में भी काफ़ी अच्छा भारी पानी आने की संभावना है। हम ये संभावना व्यक्त करते हैं कि 20 अगस्त तक हो सकता है जवई बांध में 40-45 फीट या उससे भी ज़्यादा 50 फीट तक जा सकता है पानी। उसके आगे का हम कुछ नहीं बता सकते कि कितना जा सकता है, लेकिन पाली ज़िले की हर तहसील में मूसलाधार भारी बारिश देखने को मिलेगी, जिसमें 14 अगस्त, 15, 16, 17, 18 अगस्त इन 5 दिनों के दौरान बारिश की गतिविधियाँ रहेगी। ऐसा नहीं कि 14 तारीख हो गई और बारिश हल्की मध्यम आई तो बोलने लग जाएगी आपने भारी बारिश का बोला, नहीं आई। वो टाइम के हिसाब से जैसे जैसे टाइम बढ़ेगा चलती जाएगी। अभी बात करते हैं जो सिरोही ज़िला है उसकी। तो सिरोही ज़िले की जो भी 5 तहसील हैं, हर तहसील में 14 अगस्त से लगाकर 18 अगस्त के बीच में मूसलाधार भारी बारिश होगी। इन क्षेत्रों में भी बारिश की जो 5 दिनों के दौरान बारिश रिकॉर्ड हो सकती है वो है 200 mm से लगाकर 300-350 mm तक, यानी अत्यंत भारी बारिश इन क्षेत्रों में देखने को मिल सकती हैं। जो सभी क्षेत्र इसमें आ गए, जैसे आबू रोड, पिंडवाड़ा, सिरोही, शिवगंज, माउंट आबू का क्षेत्र हैं, रेवदर हैं, इस सभी क्षेत्रों में मूसलाधार बारिश देखने को मिलेगी। साथ में जैसे उदयपुर से सटा हुआ क्षेत्र है, तो पूरे उदयपुर में 14 अगस्त से लगाकर 18 अगस्त के दौरान मूसलाधार भारी बारिश देखने को मिलेगी। जो भाई उदयपुर के लिए, जिलों के लिए पूछ रहे हैं कि जिले कब भरेगी, बारिश कब होगी हमारे उधर उदयपुर में,
तो उनके लिए भी कि आपके जो उदयपुर क्षेत्र हैं वहाँ पे बारिश की गतिविधियाँ 14 अगस्त से लगाकर 18 अगस्त तक चलेगी। और उसके बीच में जो 15, 16 और 17 का टाइम होगा वो अत्यंत भारी बारिश का टाइम होगा पूरे जो ज़िला हैं उदयपुर उसमें। और लगभग सारी ज़िले हैं वो 100% जो भर जाने की पूरी संभावना अभी के हिसाब से हम व्यक्त कर रहे हैं। फिर ऊपर नीचे 5-10% हो सकता है, लेकिन 100% संभावना जो अभी दिख रही है, क्योंकि लो फ्लो का दायरा इस तरफ बना हुआ है। अब अगले 24 घंटों के बाद फिर से एक बार जांच की जाएगी, उसके बाद जो भी कंडीशन होगी उस कंडीशन के हिसाब से ये सिस्टम आगे बढ़ेगा। अभी जैसे कि जालोर जिले की बात करें तो जालोर जिला भी आज के हिसाब से लगभग पूरा जालोर जिला इस दायरे में आ गया है। और ख़ास करके जैसे कि जो भिनमाल का क्षेत्र है, आहोर क्षेत्र हैं, ये जालोर, सायला, बागोड़ा और रानीवाड़ा क्षेत्र, इन क्षेत्रों में, लेकिन सांचौर भी इससे कोई कम बार दायरे में नहीं है, उसमें भी अच्छी बारिश वही की वो जो पूर्व में होगी वैसी ही बारिश देखने को मिलेगी। लेकिन मध्य जालोर से लगाकर आगे अच्छी बारिश देखने को मिलेगी। जैसे बिनमाल से भी सवाल आते हैं, मुकेश कुमार जी सवाल करते हैं, नवीन जी सुंदेसा है वो भी सवाल करते हैं कि बिनमाल के क्षेत्र में कब होगी जो सुंदा माता पर्वत है वहाँ पर बारिश की गतिविधियाँ। तो वहाँ पर भी बारिश की गतिविधियाँ जो हैं वो 14 अगस्त से लगाकर 18 अगस्त के बीच में मूसलाधार व भारी बारिश की संभावना अभी की लेटेस्ट जानकारी के हिसाब से हम आपको बता रहे हैं। अगले 24 घंटों के बाद यानी वापस कल इसी टाइम जो आकलन किया जाएगा वो लगभग सही आकलन किया जाएगा। या तो इसी जो गतिविधि अभी बनी इसमें कमी आएगी, या फिर ये गतिविधि ऐसी की ऐसी बनी रहेगी। तो इन क्षेत्रों में भी मूसलाधार भारी बारिश की संभावना है। इन क्षेत्रों में जल भराव की संभावना रहेगी 18-19 के दौरान, क्योंकि पाली जिले की सभी नदियाँ इन क्षेत्रों से होकर गुजरती हैं। तो यहाँ पे काफ़ी विकट स्थितियाँ जो हैं बाड़मेर और जालोर में देखने को मिल सकती हैं, क्योंकि अरावली रेंज के जो अजमेर से सिरोही तक का सारा पानी इन क्षेत्रों में ही बह कर आता है और यहाँ आके भर जाता है, क्योंकि ये थड़ी का इलाका है। बाड़मेर की बात करें तो बाड़मेर की लगभग हर तहसील में अच्छी बारिश देखने की संभावना है, जिसमें सबसे ज़्यादा भारी बारिश की संभावना है वो पचवदरा तहसील है, सिवाना है, गुड़ा मलानी के क्षेत्र हैं, बायतू के क्षेत्र हैं। और बाड़मेर जो तहसील है जिले की, बाड़मेर शहर जो है उसमें भी अच्छी बारिश मूसलाधार और भारी बारिश की संभावना है। पीछे अगर जैसे बात करें कि चौटन है, रामसर है, सीव तहसील है, इन क्षेत्रों में भी बारिश की गतिविधियां जो हैं ज़्यादातर जोरदार मूसलाधार बारिश रहेगी। कुछ क्षेत्रों में कहीं कहीं 20, 25, 30, 40 किलोमीटर के दायरे में भारी बारिश भी देखने को मिलेगी। यानी ये जो सिस्टम है ये इस सीज़न में सबसे अच्छी बारिश पूरे पश्चिमी राजस्थान को देगा, लगभग देगा, और अच्छी बारिश होगी। जो बारिश की कमियां रहेगी वो जैसलमेर जिले में देखने को मिल सकती हैं, पश्चिम जैसलमेर में। तो लगभग ये अच्छी खबरें हैं कि पाली, जालोर, सिरोही और बाड़मेर इन क्षेत्रों में काफ़ी अच्छी बारिश की गतिविधियां जो हैं आपको देखने को मिलेगी। और ये जो गतिविधियां हैं 14 अगस्त से लगाकर 18 अगस्त के दौरान देखने को मिलेगी। तो जैसे जैसे सिस्टम आगे बढ़ेगा बारिश की गतिविधियाँ आगे बढ़ेगी। तो ऐसा नहीं कि 14 अगस्त गई, 15 आ गई, बारिश नहीं हुई, ऐसा नहीं। आपको वेट करना है, पूरी तारीख है आपके पास, और उन तारीखों में ही जैसे हर क्षेत्र से गुजरेगा, अलग अलग तहसीलों से गुजरता है, वैसे वैसे बारिश की गतिविधियाँ अलग अलग तहसीलों में बढ़ती जाएगी। अभी बात करते हैं जोधपुर जिले की। तो जोधपुर में आप देख सकते हैं कि जोधपुर का खास करके जो पूर्वी और उत्तर पूर्वी क्षेत्र है वहाँ पे, जैसे कि जो बिलाड़ा तहसील है वो, लूणी तहसील, जोधपुर तहसील, भोपालगढ़, ओसिया और शेरगढ़ तहसील, इन तहसीलों में काफ़ी अच्छी बारिश देखने को मिलेगी। मूसलाधार बारिश होगी, भारी बारिश भी इन क्षेत्रों में देखने को मिलेगी। फड़ौदी का क्षेत्र है वहाँ पे मूसलाधार व भारी बारिश की संभावना जो है वो 15 अगस्त से लगाकर 18 अगस्त के दौरान देखने को मिलेगी, क्योंकि ये क्षेत्र थोड़ा पश्चिम उत्तर पश्चिम में आ रहा है। तो इन क्षेत्रों में धीरे धीरे वो एक दिन पश्चात बारिश की गतिविधि आगे बढ़ेगी। तो यानी 15 अगस्त से लगाकर 18 अगस्त के दौरान इन क्षेत्रों में भी बहुत ज़्यादा बारिश देखने को मिलेगी। जल ज़्यादा रहेगा, हर क्षेत्रों में जल भराव देखने को मिल सकता है, खास करके जोधपुर शहर में, क्योंकि वहाँ पर पानी सोखने के लिए जगह कम होती हैं, पक्की सड़कें होती है। तो जितना भी जो छतों का पानी होता है वो नीचे आता है, गलियों में आता है, और गलियों का जो ऊपर से गिरता है वो अत्यंत ज़्यादा पानी हो जाने के कारण जो आने जाने में परेशानी, और लोग हैं जो ध्यान नहीं रखे, तो जैसे कि अजमेर का आया था, ज़्यादा ढलान वाला क्षेत्र हो, वहाँ पे पानी में एक इंसान बह रहा था। तो आपको यहाँ पे सतर्क रहने की ज़रूरत है 15, 16, 17, 18 अगस्त के दौरान। और जोधपुर से भी जो सवाल करते हैं पिपाड़ सिटी का, तो उनको भी बता दें कि पिपाड़ सिटी में भी अच्छी बारिश होगी, पिपाड़ के पश्चिम में भी अच्छी बारिश होगी, यानी जोधपुर जिले में भी अच्छी बारिश की संभावना है। और जोधपुर पूरे संभाग में लगभग पूरे जोधपुर संभाग में, जैसे कि जोधपुर, पाली, जालोर, सिरोही, बाड़मेर,
और जैसलमेर, इन क्षेत्रों में अगर देखा जाए तो लगभग 10% क्षेत्र ऐसे रहेंगे जहाँ पे हल्की मध्यम बारिश देखने को मिलेगी। ज़्यादातर क्षेत्रों में मूसलाधार बारिश देखने को मिलेगी। लगभग 50 से 60% क्षेत्र ऐसे होंगे जहाँ पे भारी बारिश देखने को मिलेगी। जैसलमेर का क्षेत्र यहाँ पर आप देख सकते हैं, पोखरण तहसील है, यहाँ पे अच्छी बारिश की संभावना है। यहाँ पे उत्तर से लगाकर दक्षिण तक तहसील में अच्छी बारिश होगी, क्योंकि तहसील की लंबाई उत्तर से दक्षिण है। फिर जो आप देख सकते हैं फतेहगढ़ तहसील है, यहाँ पे भी अच्छी बारिश की संभावना है। जैसलमेर शहर तक अच्छी बारिश देखने को मिलेगी, जो लगभग 16, 17 और 18 अगस्त के दौरान। जैसलमेर के पश्चिमी हिस्सों में कहीं कहीं मध्यम तेज बारिश, और जैसलमेर जिले में लगभग खंड बारिश जो है वो 35 से 40% संभावना है। बाकी अच्छी बारिश देखने को मिलेगी। आगे की जानकारी के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए। जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएं, और जैसे ही 24 घंटों में कुछ विशेष बदलाव होगा हम फिर से बताएंगे आपको जानकारी, क्योंकि यही कंडीशन हम चाहते हैं कि अगले 24 से 48 घंटों तक बनी रह जाए, तो पूरे पश्चिमी राजस्थान जो है वो पानी और कई क्षेत्रों में मतलब बाढ़ जैसी स्थितियां देखने को मिलेगी, और खास करके जालोर बाड़मेर के क्षेत्रों में सारा पानी इकट्ठा हो जाता है। जवई बांध का पानी भी उधर ही आता है। ओवरफ्लो होने के बाद फुलाद, सिरियारी वगैरह जितने भी डैम है, अरावली के बिसलपुर बांध है, उसके भी भरने की संभावना इसी दौरान बनी हुई है, क्योंकि जो 2018 का आंकड़ा उसने छू लिया है, अब थोड़ा ही खाली है, तो वो भी इस बारिश के दौरान ओवरफ्लो होगा। 100% बिसलपुर बांध जो है वो ओवरफ्लो होगा। और लूणी नदी में भी जो पिचाक बांध है, वहाँ से पहाड़ों से जो नाले आते हैं उससे, और जो रायपुर का बांध है लूणी बांध, वहाँ से लूणी नदी आने की संभावना है। तो लूणी नदी का वेट करने वाले लोगों के लिए अच्छी खबर हो सकती है कि आने वाले समय में लूणी नदी जो है बाड़मेर, जालोर के क्षेत्रों से होकर जो गुजरात का रण है, कच्छ भुज का, उन क्षेत्रों में पहुंच जाए, यानी कि लगभग हर क्षेत्रों में होकर वो नदी निकल सकती है। पानी वहां तक पहुंचने की संभावना जो बनी हुई है अगले सप्ताह। जवई बांध का जो गेज है वो लगभग 21.5 फीट के आसपास बना हुआ है आज की ताज़ा रिपोर्ट के अनुसार, और सही बांध से भी लगभग पानी की आवक जारी है, और सही बांध में भी आगे से पानी की जो आवक है वो बनी हुई है। तो जो दूसरी नदियां हैं वो फिर से अब बढ़ने वाली है, यानी कि बारिश तो पश्चिमी क्षेत्रों में होगी, जालोर बाड़मेर में, लेकिन उनके पानी के अलावा पाली, सिरोही का पानी भी बहुत ज़्यादा पहुंचेगा वहाँ पे। तो आज की रिपोर्ट में बस इतना ही। वैसे भी वीडियो बहुत लंबा हो गया है, तो मेरे वीडियो ज़्यादा लंबे बनते हैं, क्योंकि मेरी आदत है कि लोगों को सही जानकारी और ज़्यादा समझाया जाए ताकि उनको समझ में आए। तो अभी के लिए इतना ही। नमस्कार।